अगर आपको भयंकर से भयंकर खांसी है, खांसते खांसते गला दुख गया है और बहुत सारे कप सिरप पीने के बाद भी कोई खास आराम नहीं मिल रहा है, आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं, तो अब बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आज हम रिव्यू करेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बारे में। खांसी का ये एक सफल और रामबाण इलाज है। भयंकर से भयंकर और पुरानी से पुरानी खांसी को आप इस चूर्ण से इजी तरीके से ठीक कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं इस चूर्ण के बारे में भी, इसकी डोज, यूजेज और किस चीज़ के साथ आपने इसको मिलाकर लेना है ताकि आपको पहले ही खुराक से बहुत अच्छा रिजल्ट मिले। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं और चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल वीडियो आपको सबसे पहले मिलती रहे। सीतोपलादी चूर्ण डाबर कंपनी के द्वारा बनाई जाती है, जो कि एक बहुत पुरानी आयुर्वेदिक कंपनी है और 30 ग्राम की एक चूर्ण होती है जिसका MRP 90 रुपये होता है। और भी इसके छोटे बड़े पैक आते हैं, आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। और इसके इंग्रेडिएंट्स की बात की जाए तो इसमें आपको मिश्री, वंशालोचन, पीपली, इला, तवाक इस तरह के नेचुरल देसी इंग्रेडिएंट्स देखने को मिल जाएंगे। अब हम जानेंगे सीतोपलादी चूर्ण के बेनिफिट्स के बारे में। सीतोपलादी चूर्ण को कफ को ठीक करने के लिए यूज़ किया जाता है। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खांसी होती है, खांसते खांसते गला दुख गया है और बहुत सारे कफ सिरप पीने के बाद भी कफ ठीक नहीं हो रही है, तो ऐसी कंडीशन में सीतोपलादी चूर्ण बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। ये चूर्ण पुरानी से पुरानी खांसी को बहुत ही आसानी से ठीक कर देती है। खांसी चाहे कितनी पुरानी है या कितनी ज़्यादा है, ये चूर्ण बहुत ही आसानी के साथ खांसी को ठीक कर देता है। खांसी के लिए सीतोपलादी एक सफल और रामबाण इलाज है। इससे आपको बहुत अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिलेगा। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस लंग्स में होने वाली सूजन होती है। जब लंग्स सूज जाते हैं और बलगम से भर जाते हैं तो पेशेंट को खांसी होने लगती है। तो ऐसी कंडीशन में सीतोपलादी चूर्ण बहुत ही कमाल का रिजल्ट देती है। वैसे तो ब्रोंकाइटिस भी 2 टाइप्स के होते हैं, एक्यूट ब्रोंकाइटिस और क्रोनिक ब्रोंकाइटिस। इस पर मैं फिर कभी वीडियो बनाऊंगा। तो ब्रोंकाइटिस वाली समस्या को भी सीतोपलादी काफ़ी आराम से ठीक करती है। और इसके अलावा कोल्ड हो जाता है, निमोनिया हो जाता है, डाइजेशन अच्छा नहीं है, भूख नहीं लगती है, ऐसी कंडीशन में भी इस चूर्ण का बहुत इफेक्टिव रिजल्ट होता है। और कफ को ठीक करने में तो इस चूर्ण का बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट होता है। इस पर लिखा भी है गिव्स रिलीफ इन कफ, यानी खांसी में ये बहुत आराम देती है। खांसी को ठीक करने की ये बहुत ही अच्छी चूर्ण है, आप इसे आराम से ट्राई कर सकते हैं। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट्स। अब हम जान लेते हैं प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। जब आप इस चूर्ण को लेना शुरू कर देते हैं तो आपको किसी तरह का टोबैको नहीं खाना है, ड्रिंक नहीं करनी है और ओनियन, कॉफ़ी, हींग, मिंट इस तरह की चीज़ों से बचना है। और प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग कंडीशन में भी इसे आप डॉक्टर से कंसल्ट करके यूज़ करें और जितनी डोज आपको बताई जाती है उससे ऊपर ना लें। तो ये थे इसके कुछ प्रिकॉशंस। अब हम जान लेते हैं कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो ये एक प्योर आयुर्वेदिक चूर्ण है जिसका कोई खास साइड इफ़ेक्ट देखने को नहीं मिलता। अब हम जान लेते हैं लास्ट में डोज के बारे में। आपने आधा चम्मच चूर्ण हनी के साथ लेना है, फिर आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आधा चम्मच सुबह और आधा शाम हनी के साथ लेना है। विदाउट हनी ये चूर्ण गले में बैठ जाती है, इसलिए बेहतर होगा आप हनी के साथ ही यूज़ करें। उम्मीद करता हूँ ये छोटी सी वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।